जिन बच्चों की या पहली सर्दी है, ठीक है, जिन बच्चों के लिए अब ये मौसम पहला है, जो अभी छोटे बच्चे हैं जो छिले में या 2-4 महीने के इस तरह, तो जिस तरह बच्चों को अगर एकदम से ठंड लग गई है, बाहर आपने निकाला है या कोई आपने कपड़े चेंज करते हुए बच्चे कोई भी आप समझे कि अगर उसको स्नीजिंग स्टार्ट हो गई है या छाती में खड़खड़ स्टार्ट हो गई है, तो लहसुन को पहले सेक ले, सिंपल ड्राई जिस तरह, बिल्कुल हाँ, और बाद में अजवाइन, नमक और हल्दी डाल दे और फिर उसकी एक पोटली बना के जब बच्चे को ठंड लगे तो आप उसकी टकोर करें उसके साथ, ठीक है, टकोर करें और साथ में उसके साथ रख दें कि जब वो सांस लेगा ना, इनहेल करेगा, उसको सांस के जरिए वो अंदर जाएगी तो उसको वो इन्फेक्शन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता रिलीज हो जाएगा, वो खत्म हो